सवाल है कि बाज अमाल में अकवाल हजरत इमाम आजम बज़ाहिर अदीस सयाह के खिलाफ पाए जाते हैं जैसे फातह खल्फ इमाम रफाया दें आमीन बिलजहर शरत मसर फी सलातल वग़ैरह तो क्या इमाम मौसू के अकवाल कुरान हदीस से मुतबित हैं अगर ऐसा है तो वह अदीस कौन सी हैं क्या वो इंदल दुमहदसिन से ही हैं जवाब इर्शाद फरमाते हैं इमाम अबू हनीफा इमाम शाफी और इमाम मालिक के मजहब में बहुत से ऐसे मसाइल हैं जिन पर अहल हदीस की तरफ से ये एहतराज किया गया है कि हदीस के खिलाफ हैं और इन आइमा के पैरों की तरफ किया गया है कि ये हदीस के खिलाफ हैं और इन आइमा के पैरवों की तरफ से इन एहतराज के जवाब भी दिए गए हैं जो शख्स खुद इल्म रखता हो और जिसमें खुद इतहाद की सलाहियत मौजूद हो वह फरीकैन के दरमियान महाकमा कर सकता है और इससे हक है कि हदीस से जिस तरीका को सबत पाए उसे इख्तियार करे और जिसे सबत ना पाए उसे छोड़ दे लेकिन ये आम अहल हदीस जो इन मिसाइल पर बहस करते फिरते हैं इनका हाल आम हनफियों से कुछ ज्यादा बेहतर नहीं है इनका इल्म भी वैसा ही तकलीदी है जैसा हनफियों का है ये अपने आइमा वलमा पर अहतमाद करते हैं और हनफी अपने आइमा वामा पर इनमें खुद इजिहादी काबिलियत नहीं न ये अदीस का इतना इल्म और उसूल में इतनी बसीरत रखते हैं कि अहकाम की तहकीक कर सकें इनका यह कहना कि फातह खलफुल इमाम या रफा या दैन या आमीन बिलजहर हदीस से सबत है और इसका खिलाफ सबत नहीं है ये दरअसल तकलीद की बुनियाद पर है न के इजतहाद की बुनियाद पर लिहाजा इनके जवाब में खामोशी बेहतर है अलबत् जो इल्म रखते हैं वो इन मिसाइल पर बोल सकते हैं फातह खलफुल इमाम के बारे में जो कुछ मैंने तहकीक किया है इसकी रूह से ज्यादा सही मसलक यह है कि जब इमाम बा आवाज बुलंद पढ़ रहा हो तो मुक्त खामोश रहें और जब इमाम आहिस्ता पढ़ रहा हो तो मुक्त भी फात्या पढ़े इस तरह किसी हुक्म कुरानी और किसी हदीस की खिलाफ वर्जी का अंदेशा नहीं रहता और तमाम मुख्तलिफ दलाइल देकर यह एक मुतवसत तरीका अखज किया जा सकता है इमाम तैयार और इमाम अहमद रहमत ने भी इसी को इख्तियार किया है लेकिन जो शख्स इमाम के पीछे किसी सूरत में भी फातह ना पढ़ता या हर हाल में पढ़ता है हम ये नहीं कह सकते कि उसकी नमाज नहीं होती क्योंकि दोनों मसलकों की तयद में दलाइल मौजूद हैं और वह शख्स जान बूझ कर हुक्म की खिलाफ वर्जी नहीं कर रहा है बल्कि जो हुक्म इसके नजदीक दलील से साबित है उसी पर अमल कर रहा है लिहाजा इस पर वो इल्ज़ाम नहीं रखा जा सकता जो हुक्म शरी की बिलकस्त मुखालफत करने वाले पर रखा जाता है रहा रफा देन और आमीन बिल बिलजहर तो इनके फैल और तर्क दोनों की तइद में दलाइल मुझको तकरीबन मुसावी नजर आते हैं इसलिए जो इन अफाल को करता है वह भी यदीस की खिलाफ वर्जी नहीं कर रहा और जो इन्हें तर्क करता है उसे भी मुखालफत हदीस का इल्जाम नहीं दिया जा सकता मुझे तो यूं मालूम होता है कि साहिब शरीय असलम ने मुख्तलिफ में, मुख्तलिफ तरीकों से अमल किया है और इसी तरह से आयाबा कराम ने भी अब एक शख्स जो तरीका की पैरवी करता है वो साहिब शरीयत ही कामती है और कोई वजह नहीं कि उसे गैरियत और नफरत की निगाह से देखा जाए या उसे अपने ही पसंदीदा तरीका की तरफ तशद से खेचा जाए हाथ उठाना या ना उठाना और आस्था कहना, कहना कोई ऐसी अहमियत नहीं रखता कि एक का और का का किया जाए। नमाज जुमा में शर्त मसर के मुताल मुझे से इख्तलाफ़ है मेरी तहकीक ये है कि बाद के लोगों ने खुद इमाम अबू हनीफा रही के इस्तदाल और इस्त को इस मामला में नहीं समझा इमाम साहब का मुदा सिर्फ ये था कि अकामत जुमा ऐसी आबादियों में हो जो अपने इलाका के अंदर मरकजी हैसियत रखती हो और यह हदीस के एन मुताबिक है लेकिन बाद के लोगों ने मसर का मदलूल मतयन करने में खेच तान की और मतदद ऐसी शर्तें बढ़ा दी जिनके लिए कोई सबूत नहीं है इस मसला पर मुफसल बहस तर्जमानकुरान में की जा चुकी है